स्वाभाविक जिंदगी में आप शॉपिंग या दफ्तर निकालने के वक्त आप ऐसे तैयार होते हैं। आज कोरोना परिस्थिति में आप ऐसे तैयार होते हैं। आप इसी हाल में ज्यादा समय तक रह नहीं पाता, आपको परेशानी होते हैं। इसीलिए आपको चाहिए ARPG एंटरप्राइज के नया आविष्कार टेबल टॉप शील्ड, जो आपके बिना मास्क के कोविड-19 से सुरक्षा देंगे। ये टेबल टॉप शील्ड दफ्तर में टेबल के ऊपर या दुकान की काउंटर में आसानी से बैठा सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर या बिजनेस एसोसिएट के लिए संपर्क कीजिए। फोन 9123846952 या 8017171444 में।